क्या एक आदमी की फुकार गोलघर के दूसरे कोने में सुनाई दे सकती है? बिना इको के पटना का गोलघर एक ग्रेनरी होने के बावजूद एक एकोस्टिक वंडर है। यहाँ के कोने में एक हल्का सा अगर आप कुछ बोलो तो वो दूसरे कोने में खड़े आदमी को सीधा सुनाई दे सकता है, पर बीच में खड़ा हुआ कोई भी आदमी कुछ नहीं सुन पाएगा, क्योंकि गोलघर की 29 मीटर ऊंची कर्व्ड वॉल्स साउंड को ऊपर बाउंस करती है। फिर साउंड एक आर्क बनाकर अपोजिट कॉर्नर तक सीधी ट्रेवल करती है। इस इफेक्ट को कहते हैं विस्परिंग गैलरी फिनोमेनन। एक्सपर्ट्स कहते हैं डिजाइनर कैप्टन जॉन गायरस्टीन ने शायद ये फीचर कभी प्लान ही नहीं किया था, पर ज्योमेट्री इतनी परफेक्ट निकली कि गोलघर एक नेचुरल एक्वेस्टिक एम्पलीफायर बन गया। बट ये सब इत्तेफाक था या किसी हिडन आर्किटेक्चरल साइंस का रिजल्ट? आप क्या सोचते हो? ह्यूमन एरर या एंशिएंट जीनियस? कमेंट्स में बताओ।